वेलकम टू माय चैनल। आज मैं इस वीडियो में दिखाऊंगा ये सिग्ना का अल्टरनेटर है और इसका बेरिंग डालना है हमने। ये सीज हो गया एकदम, इसने बेल्ट वोल्ट सब तोड़ दिया और भैया का गाड़ी का अल्टरनेटर है। अब मैं इसको आपको रिपेयर करके पूरा ओके करके दिखाऊंगा। पहले इसको खोल लेते हैं। गाइस फाइनली इसके चारों बोल्ट हमने खोल दिए और इसका ये कटआउट भी निकाल दिया है। अब इसको बाहर निकालेंगे। गाइस ये खुल चुका है और ये देख सकते हैं आप, इसके अंदर बेरिंग टूटा हुआ है। ये बेरिंग टूट गया, इसकी कोन इसके अंदर ही रह गई है। ये है इसकी कोन और जो बेरिंग है वो इसके अंदर ही है और बाकी इसका ये टूटा हुआ है, ये देख सकते हैं। और इसका बड़ा वाला बेरिंग भी आवाज कर रहा है, इसको भी चेक करना पड़ेगा। तो हम इसको चेक करते हैं।